अप गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। एक बार फिर से आपका भाई हाजिर आकाश एक्सट्रीम ट्रेवलर के एक और एपिसोड के साथ। और चलिए आज आरा का मार्केट का दिखाते हैं पूरा। और शाम का टाइम है, बहुत मज़ा आएगा। चलिए हमारे वीडियो में बने रहें। और हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और हमारे वीडियो में बने रहिए। और अपना जर्नी भी स्टार्ट कर चुके हैं हम। गोपाली चौक क्रॉस करके आगे बढ़ रहे हैं घर की तरफ। और अभी हम जा रहे हैं अपने घर की तरफ, रुक कर रहे हैं। मार्केट में थोड़ा बहुत काम था तो मार्केट में आए और अभी फिर घर जा रहे हैं। आप देख सकते हैं शाम का मौसम कितना सुनहरा हुआ है। दिन में बारिश हुआ था, इसके वजह से ठंडा ठंडा मौसम है शाम में अभी। और हम लोग अपने स्कूटी से अब घर जा रहे हैं। आई होप यू विल एंजॉय दिस वीडियो। और अभी हम जेल रोड क्रॉस कर रहे हैं। और मेरे बगल में आप देख रहे होंगे भोजपुर का सबसे फेमस मॉल नागरमल। और अभी हम शिवगंज मोड़ पहुंचने वाले हैं। आपको बैक कैमरे से दिखाते हैं।